दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे वेंटीडॉक्स एम टैबलेट के बारे में, जो कि खासकर उन लोगों को यूज कराया जाता है जिन लोगों को अस्थमा की समस्या हो जाती है, यानी कि जो लोग अच्छे सांस नहीं ले पाते, उनका सांस फूलने लगता है, या फिर जिन लोगों को बहुत ज़्यादा खांसी आ रही, काफ़ी दिनों से खांसी आ रही, खांसी ठीक नहीं हो रहा है, या फिर जो सर्दी जुकाम की समस्या हो जाती है, COPD की बीमारी हो जाती है। तो ऐसे में डॉक्टर जिस वेंटीडॉक्स एम टैबलेट को यूज करवाते हैं, क्योंकि यह टैबलेट जो इन सब सारी समस्या को ठीक करने में बहुत ही अच्छा वर्क करता है। और इस टैबलेट को डल्ट व्यक्ति को दिन भर में एक टैबलेट सुबह, एक टैबलेट शाम यूज कराया जाता है गुनगुने पानी के साथ। और अब आज के लिए बस इतना ही। ऐसी दवा की नई नई जानकारी के लिए आप जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइकन को प्रेस कर लें। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले दिन अगली दवाओं के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।